एक टेक्नो का है ये मॉडल, जिसमें वाटर डैमेज हो गया है और इसको हम शीशी निकाल लिए पहले से, और दो पिंट भी उखड़ गया है। इसको देखिए हम कैसे बनाते हैं, और बहुत अच्छे तरीके से हम इसको बना देंगे। और ये प्रॉपर चार्ज करने भी लगेगा। अगल बगल का दोनों हम शॉर्ट कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होती है। आप देखिएगा, देखिए इसको सेट कर रहे थे, और इसको देखिएगा आप कैसे पूरी तरीके से दोनों को सोल्ड कर देंगे, और बहुत आसानी से एक जेल पर मारना और हो जाएगा।